दुनिया में सच्चा इश्क तो केवल माँ बाप करते हैं, कि दुनिया में सच्चा इश्क तो केवल माँ बाप करते हैं, बाकी सब तो बस इश्क का दिखावा करते हैं। इतना भी दर्द ना दे जिंदगी, मोहब्बत ही तो की है, किसी का कत्ल थोड़ी किया है। किसी दूसरे के लिए जिंदगी कभी मत गवाना, कि किसी दूसरे के लिए ये जिंदगी कभी मत गवाना। अरे बड़ी मुश्किल से मिलती है जिंदगी, इसमें हमेशा मुस्कुराना। फासला रखो हमसे, नहीं तो मोहब्बत हो जाएगी, फिर किसी के पापा नहीं मानेंगे तो किसी की माँ रूठ जाएगी। भीगी भीगी सड़कों पे मैं तेरा इंतजार, कि क्या क्या नहीं किया मैंने तेरी एक मुस्कान के लिए, कि क्या क्या नहीं किया मैंने तेरी एक मुस्कान के लिए, फिर भी अकेला छोड़ दिया उस अनजान के लिए। शराब गम बुला देती है, किसने कहा? अरे मैंने नशे में खुद को रोते हुए देखा है। हमें पूछो क्या होता है। प्यार मोहब्बत एक नशा है, इश्क प्यार मोहब्बत एक नशा है, और मैं नशे से दूर रहता हूँ। ऐसा कौन आ गया है तेरी जिंदगी में जो तुझे मेरी याद आने का मौका भी नहीं देता? किसी ने हमसे पूछा कि अभी आप क्या करते हो, कि किसी ने हमसे पूछा कि अभी आप क्या करते हो, हमने भी कह दिया कि भरोसा और प्यार छोड़कर सब करते हैं। मोहब्बत में टूटे हुए दिल का दर्द लड़कों से पूछो, हंसते तो ऐसे हैं जैसे कुछ हुआ ही नहीं है।